अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाके सब्सक्राइब कर लें। इस एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में मैं दे रखा हूँ, वहाँ से जाके आप लोग डाउनलोड कर लेना फ्रेंड। तो दोस्तों हम लोग इस गेम को फाइनली स्टार्ट कर चुके हैं। दोस्तों हम इस गेम को हम लोग स्टार्ट करके देख लेते हैं कि ये फ्रेंड्स गेम किस तरह का है। फ्रेंड्स इस गेम में नो कमेंट्री एंड फुल गेमिंग इंजॉय। तो चलिए फ्रेंड हम लोग शुरू करते हैं। दोस्तों इसमें काफ़ी अच्छे फीचर हैं फ्रेंड्स। आप लोग कार नहीं खरीद कर सकते हैं इसमें। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। थैंक्स फॉर वाचिंग वीडियो। हम हमेशा इसी तरह की नई गेमिंग वीडियो अपलोड करते रहते हैं अपने चैनल पर।